हेलो एवरीवन, आई होप ऑल यू आर डूइंग वेल। आज मैं आप सब से थोड़ा सा हम घूमने गए थे उड़ीसा का फेमस मंदिर तारिणी मंदिर। ये एक शक्तिपीठ है, तो उसका ही थोड़ा सा ब्लॉग मैं आप सब से शेयर करने वाली हूँ। तो पता नहीं आपको कैसा लगेगा ये ब्लॉग, क्योंकि मैं कभी भी ब्लॉग नहीं बनाई हूँ, आज पहला ब्लॉग है मेरा। जितना भी गलती हो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो देखिए, हम आ गए हैं इधर केंझर। ये हम रहते हैं जाजपुर में, तो जाजपुर से केंझर 70 से 75 किलोमीटर है। ये जो मंदिर है ये एक शक्तिपीठ है। ये अंदर से भी बहुत सुंदर है। बाहर मैं आपको दिखा रही हूँ क्योंकि अंदर में मोबाइल अलाउ नहीं है। दोनों बच्चा आज बहुत खुश थे पूरा दिन, और हमारा भी दिन बहुत सुंदर गया क्योंकि देखिए कितना प्यारा मंदिर है ये। और मैं आपको बाहर से ही दिखा रही हूँ, और मंदिर का अंदर में मोबाइल अलाउ नहीं है बोल के नहीं लेके जा पाए। और बाहर से भी बहुत सुंदर है, बहुत बड़ा एरिया लेके है मंदिर। और अभी हम जा रहे हैं इधर से 40 किलोमीटर दूर एक वाटरफॉल है, तो उधर हम जा रहे हैं अभी। आप देख सकते हो मौसम भी बहुत अच्छा है, और ये जो एरिया है बहुत सुंदर है, पूरा हरा भरा है। हम पूरा जंगल के बीचों में से जा रहे थे। तो देखिए चारों साइड में भी पहाड़ है, और बहुत हाइट में है ये पहाड़। ये जो पहाड़ इधर दिख रहा है, ठीक हम उसके ऊपर में जाएंगे। मुझे पहले से नहीं पता था जे हमको इसके ऊपर चढ़ना है, तो रोड पूरा इसके ऊपर देखिए पहाड़ के ऊपर ही जा रहा है। ये देखिए जितना भी पेड़ आपको दिख रहा है सभी पहाड़ के ऊपर ही है ये सब पेड़। और देखिए बात करते करते हम पहुंच गए हैं ये जो वाटरफॉल है उसमें। ये जो वाटरफॉल है उसका नाम सानो घागरा है। ये उड़िया वर्ड है, इसका मीनिंग मुझे नहीं पता है। तो इधर से पहले तो टिकट किया था हम लोगों ने, तो पर टिकट इसमें 20 रुपया पड़ा था। और उसके बाद देखिए पहले ही आता है पार्क, और उसके बाद पहाड़ में से सीढ़ी से उठना पड़ेगा, फिर जाके वाटरफॉल देख पाएंगे हम। तो हम अभी चलिए जाके देख के आते हैं। चलो जल्दी समाले घर बड़े करी केंदा सुन ठीक करीगा अच्छा जगह है। तुम्हारा विरोजा में कुछ नहीं है देखने के लिए। ये जो पहाड़ है, पहाड़ का टॉप में भी पूरा पार्क है, और उसके बाद हम दूसरे साइड से निकलेंगे वाटरफॉल में। ये इसका नीचे वाला पोर्शन है, ऊपर में और भी बड़ा है, लेकिन हम लोग ऊपर नहीं गए थे, वो थोड़ा दूर में पड़ता है, तो हम और नहीं गए। तो हम लोग इधर से ही लौटेंगे। ये देखिए कितना बड़ा बड़ा पत्थर है, और इसमें जो पेड़ है बहुत पुराना है, बहुत बड़ा बड़ा पेड़ है।
ये जो पेड़ है ये तो बरगद का पेड़ जैसा लग रहा था, लेकिन ये बरगद का पेड़ है नहीं, क्योंकि इसका पत्ता जो है दूसरा टाइप का है। ओरिजिनली इधर जितना भी पेड़ था सब पहाड़ी पेड़ था, मैं कुछ पहचान नहीं पाई, तो मैं आपको नहीं बता सकती ये सब पेड़ कौन सा पेड़ है। ये जो जगह है बहुत सुंदर है, बहुत अच्छा लगा आके और मन तो पूरा शांत हो गया। और इधर देखिए जो नदी था उसके साइड में देखिए थानकुनी पता हुआ था, और ये जो लीफ है इसको ब्राह्मी लीफ भी बोलता है। ये बहुत हेल्थ के लिए अच्छा है। तो मेरे पास पहले था लेकिन मर गया है, तो मुझे ये मिल गया तो मैं और ख़ुद को रोक नहीं पाई, मैं चली गई थी इसको तोड़ने के लिए। मैं इसको तोड़ के भी लेके आया, इसका जड़ समेत लाया, तो इसको भी मैं आके लगा दिया घर पे। ये जो पत्ता है बॉडी के लिए बहुत अच्छा है, तो आप भी आपका डाइट में ज़रूर ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसके पहले आप गूगल में जाके देख सकते हैं, देख के आप यूज़ कीजिएगा। देखिए उधर बोटिंग भी कर रहा था सब लोग, और बच्चों लोग भी बोटिंग करने गया, लेकिन हम दोनों इधर पत्ता तोड़ रहे थे। मछली कहाँ से ना ले। इधर दोनों पापा दोनों बच्चों को लेके चला गया है। हम एक साल बाद मिले हैं सब लोग, हम लोग पूरा दिन बहुत एंजॉय किए, बहुत अच्छा लगा। बच्चों लोग तो बहुत खुश हो गए थे। नदी के बीच में देखिए एक महादेव का बड़ा मूर्ति भी है। बहुत सुंदर है ये जगह, तो आप भी ज़रूर आइए। और कौन कौन अब तक आ गए हैं इधर तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अभी शाम होने वाला है, तो हम लोगों को भी लौटना है, क्योंकि इधर से हमारा घर 110-15 किलोमीटर हो जाएगा। तो चलिए, देखिए पहाड़ के ऊपर से मैं शूट किया था, नीचे पूरा जो केंझर शहर है वो दिख रहा है, इधर मंदिर भी दिख रहा है। ये जो एरिया आपको दिख रहा है इधर बहुत सारा हाथी भी आता है, हाथी का पोस्टर भी लगा हुआ है। इवन उड़ीसा का बहुत सारा जगह है जहाँ पे हाथी का झुंड आता है, फिर भी वो लोग कुछ नहीं बोलता है। बट हमारे वेस्ट बंगाल में जो हुआ था कुछ टाइम पहले, वो बिल्कुल अच्छा नहीं हुआ, क्योंकि वो लोग जो हाथी के साथ किए हैं उसका सज़ा उनको तो मिलना ही चाहिए। मैं तो मन प्राण से भगवान को बोलती हूँ जो उसके साथ भी ठीक ऐसे ही होना चाहिए। तो मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा। बाय बाय एंड टेक केयर।